نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين Shara 49 Hadith number 14 Ahubat-e-Muslim ki hurmat aur hillat An-Nabi Masood radiyallahu ta'ala an qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam La yahillu damu imra'in muslimin La yahillu nahi wo halal Kya cheez? Damu Damu kehte hai? Khoon ko نہیں وہ حلال خون کس کا امرئ مسلم کسی مسلم کا خون حلال نہیں الا باحد ثلاث سوائے ان تین میں سے ایک کے لیے الطیب الزانی شادی شدہ زانی والنفس بالنفس اور نفس کے بدلے نفس تارک الدین ہی اور چھوڑنے والا ترک کرنے والا دین کو المفارق للجماعت جماعت سے الگ ہو جانے والا گویا یہ مسلم اور بخاری کی متفقن علیہ حدیث ہے جس کو امام نووی نے یہاں پر رکھا ہے ایک مسلمان کے لیے کس کس کو قتل کرنا جائز ہے اور ان تین کے علاوہ قتل کی اجازت نہیں ہے حدیث کے الفاظ سب سے پہلے لا یحلو کہ کسی مسلمان کا مرد کا خون کرنا جائز نہیں آپ کو معلوم ہے کہ خطبہ حجۃ الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا تھا کہ ہر مسلمان کی جان مال عزت آبرو یہ ساری چیزیں ہیں اور اگر آگے چلنے سے پہلے دیکھیں تو جتنی جان حرام ہے اتنی ہی مال اور آبرو بھی حرام ہے ہم جان کی حرمت کو تو سمجھتے ہیں اور قاتل کے عمل کی قباحت کو تو سمجھتے ہیں لیکن کسی کا مال کھا لینا اور کسی کی آبرو خراب کر دینا اس کی حرمت کو ہم اتنی اہمیت نہیں دیتے بڑے آرام سے اپنی غیبتوں سے چگلیوں سے مذاق سے تنقید سے استہزاء سے کسی کو بے آبرو کر دیا جاتا ہے کیا ہم سب اپنا سوال اور اپنا محاسبہ کریں گے کیا ہم جان کی حرمت کو جتنی اہمیت دیتے ہیں جان اور قتل کو جتنی ہم اہمیت دیتے ہیں کیا کسی کو بے آبرو کرنا یا بڑے آرام سے کسی کا مال کھا لینا بھئی رشوت بےمانی دھوکہ چوری فراڈ غصب غبن ہر قسم کا قرآن میں اللہ فرماتا ہے لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ وہ چاہے جہیز ہے وہ چاہے رشوت ہے وہ چاہے وراثت کا خرد برد کرنا ہے وہ سب کچھ کیا ہے باطل طریقے سے مال کھانا لیکن اگر ہم معاشرے میں دیکھیں تو مال باطل طریقے سے کسی کا کھا لینا یا ہتھیا لینا یا لوٹ لینا یا غصب کر کے اس کے اوپر ظالمانہ قبضہ کر لینا اس کو قتل جتنا برا نہیں سمجھا جاتا بڑے آرام سے بیٹیوں کا حق وراثت میں نہیں دیتے بہنوں کا حق وراثت میں نہیں دیتے کیا اس کو قتل جتنا برا سمجھتے ہرگز نہیں اللہ ہمیں پیمانے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو آپ نے فرمایا ہر شخص کا جان مال عزت آبرو دوسرے مسلمان کے لیے اتنی ہی حرام ہے اور یہ حجۃ الوداع کا مہینہ حرمت والے مہینے تھے حرمت کی حدود تھی حرمت والے دن تھے تو آپ نے ان تمام کی تشبیہ دے کر فرمایا اور ویسے بھی مسلمان کا قتل مسلمان کے لیے کیسے حلال اور جائز ہو سکتا ہے جب ہم پیچھے احادیث بہت زیادہ اربعین نووی میں پڑھ چکے ہیں الدین النصیحہ دین تو نام ہی کس چیز کا ہے خیر خواہی کا نام ہے تو یہ کیسے خیر خواہی ہے کہ کسی کی ان چیزوں کو حرام کیا جائے حلال کیا اپنے لیے جائے اور ویسے بھی ہم نے دیکھا پچھلی حدیث ہم نے پڑھی تھی کہ تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتے ہیں اور ویسے بھی حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ بغیر وجہ تک اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ تین دن تین رات تک اس کے ساتھ قطع رحمی کا ارتکاب کرے اور ایک سال کے لیے اگر بغیر وجہ کے قطع تعلق کرتا ہے تو وہ کیا ہے اس نے تو گویا اس کا قتل ہی کر دیا
तो ये वो तसव्वुर शरीयत में और ये आपस के रहम के रिश्ते और इंसानियत की हुर्मत जो है उसका तसव्वुर। लेकिन इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को तीन जानों को कत्ल करने की इजाजत दी है। आगे चलने से पहले मैं ये बताती चलूं कि ये तीनों हालतें यहां पर तीन हैं, इसके अलावा एक और का इजाफा भी है, उसका भी इंशाल्लाह मैं बात करूंगी। लेकिन ये तीनों जाने जिनको एक मुस्लिम रियासत के अंदर कत्ल की इजाजत दी गई है, ये सिर्फ हदीस में नहीं है, ये सारे के सारे कुरान में भी मौजूद है। ये तीनों हालतों का तस्करा कुरान में भी मौजूद है। कोई आगे चलने से पहले ये बात भी तस्दीक कर लीजिए कि हदीस और सुन्नत कुरान की तशरीह और तौजीह करती है। हदीस और कुरान में कोई आपस में तजाद नहीं, दोनों के अहकामात के अंदर टोटल हम आहंगी, टोटल मुताबिकत मौजूद है। जो चीज कुरान में है वही चीज हदीस में है, इनके अंदर कोई अहकामात का और तालीमात का कोई क्लैश नहीं। तो अगर हदीस ने इन तीन के कत्ल की इजाजत दी जा रही है तो कुरान ने इन तीन के कत्ल का हुक्म भी दिया है। पहला शादीशुदा जानी, दूसरा जान के बदले जान यानी कातिल को कत्ल करना, और तीसरा अपने दीन को छोड़ने वाला, मुसलमानों से कटने वाला, और उसको शरई इस्तेलाह में मुर्तद कहते हैं। और अगर हम हदीस के हवाले से देखें तो मैदाने जंग में मुसलमानों से जंग करने वाला, ये चौथी हालत है जिसको कुछ और अहादीस में जायज और हलाल किया गया कि मैदान जंग में जो काफिर या जो मुसलमानों के दुश्मन एक्चुअल वॉर में वन टू वन कॉम्बैट में या किसी भी शक्ल में मुसलमानों के साथ जंग करते हैं तो मैदान जंग में जंग करने वाले दुश्मनों को भी कत्ल करने की इजाजत है। इसके अलावा और कहीं ये चार हालतें हैं और मैं फिर रिपीट करूंगी कि कुरान इनकी तस्दीक करता है। पहली हालत जो बताई जा रही है वो शादीशुदा जानी। जिना कहते हैं उस हालत को कि जब एक मर्द और औरत जो रिश्ताए निकाह के बगैर एक दूसरे से जिस्मानी ताल्लुक कायम करते हैं तो उस जिस्मानी ताल्लुक को शरई इस्तेलाह में जिना तसव्वुर किया जाता है। जिना के लिए अल्लाह सुभाना ताला ने कुरान में वाज़े तौर पर एक सजा खुद सूरह नूर में तजवीज फरमाई है, और ये मेरा ख्याल है आप सब जानते हैं, दोहरा भी लीजिए कि वो सजा जो अल्लाह ने कुरान में खुद तजवीज की होती है उस सजा को शरीयत की इस्तेलाह में हद कहा जाता है। इसके बरखिलाफ दूसरी किस्म की सजाओं को ताजीर कहा जाता है, जैसे हम कहते हैं ना ताजीर आते पाकिस्तान, तो ताजीर वो सजा है जो कुरान में तजवीज नहीं की गई, अलबत्ता वक्त के काजी या कोर्ट या जज की डिस्क्रिशन या फैसले या इख्तियार पर छोड़ दी जाती है, उसको ताजीर कहा जाता है। इस्लाम में कुरान के अहकामात में जो हदूद हैं वो किसास है, जिसका तस्करा यहां यानी कत्ल के बदले कत्ल, खून के बदले खून, जान के बदले जान, ये किसास की हद है। दूसरी हद रिजम यानी संसार करके कत्ल करने की हद या कोड़े मारने की हद, ये जिना की हदूद है। सरका यानी चोर के हाथ काटने की हद, असारिक सारिक फक्त हुआ, चोर मर्द चोर औरत उनके हाथ काट दो, ये कुरान की सजा है। और अगर कोई किसी पर जिना का इल्जाम लगाए और वो चार गवाह ना लाए या चार गवाह लाए और फिर उसके गवाह बिदक जाए तो फिर ऐसे को 80 कोड़े मारने की हद कसम है। ये बेहयाई को रोकने और तशहीर बेहयाई की जो है उससे रोकने की हद, से हद कसम कहते हैं। ये चार हदूद हैं जो कुरान में मौजूद है। शराब वाले को दुर्रे मारने या कोड़े मारने की सजा कुरान में मौजूद नहीं है, ये हद नहीं है, ये ताजीर है। ये चार हदूद है जो वाज़े तौर पर कुरान में मौजूद है और इनमें से एक हद जिना की हद है। यहां पर जो आ रहा है वो शादीशुदा जानी को रिजम करके यानी उसको कत्ल करने की इजाजत है। जिना की सजा सूरह नूर में जो आयात कुरान में वाज़े तौर पर मौजूद है, सूरह नूर की पहली आयत अज़ानिया तो वज़ानी, जो जानी मर्द है या जो जानी औरत है उनको क्या करो, ये गैर शादीशुदा मर्द और औरत अगर जिना का इत्तिकाब करते हैं तो उनकी सजाए फजलिदु, उनमें से दोनों को क्या करो फजलिदु, उनको कोड़े मारो, कितने मियां तब जलता 100 कोड़े मारो। और अल्लाह ने वहां पे कह दिया था कि इनको कोड़े मारने के मामले में तुम्हारे दिलों पर कोई रहम ना आए और इनको तन्हाई में नहीं सबके सामने कोड़े मारो। ये सजा है
जानी की जो गैर शादीशुदा मर्द और औरत अगर जिना का इर्तिकाब करते हैं तो सूरा नूर में उसकी सजा जो है वो 100 कोड़े मारना तजवीज की गई है, लेकिन यहां पर जानी की सजा जो कत्ल करना बताई गई है ये कौन सा जानी है, जो शादीशुदा जानी। आप देखिए जो गैर शादीशुदा है वो उसकी जिस्मानी ख्वाहिशात की तकमील की चूंकि उसके पास फितरी तौर पर भी तकमील का मौका मौजूद नहीं है और वो एक पाबंदी को नहीं एक ही सिर्फ एक अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी करता है, लेकिन जो शादीशुदा जानी मर्द और औरत है वो 2 पाबंदियों की जो नाफरमानी कर रहा है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल और कुरान के अहकामात की भी नाफरमानी कर रहा है और अपने अजवाज का जो वादा निकाह है उसके साथ भी वो बेअहदी और उसके साथ भी बेवफाई का मुर्तकिब हो रहा है, लिहाजा इसके असरात भी ज्यादा दूर रस है और इसकी बदहती भी ज्यादा दूर रस है और इसकी सरकशी भी ज्यादा दूर रस है, तो लिहाजा इसकी सजा उसकी बनिस्बत ज्यादा बड़ी है कि शादीशुदा मर्द और औरत जिसके लिए अल्लाह सुभाना ताला ने शरई तौर पर एक हलाल रिश्ते से रिश्ता मुयस्सर किया है और उस हलाल को छोड़ के हराम का मुर्तकिब होता है तो उसकी सजा एक गैर शादीशुदा के मुकाबले में ज्यादा, यानी उसको ज्यादा क्या बहुत ज्यादा इंटेंस और सीवियर उसको रिजन करने की सजा। इसमें एक मुबाहिसा जरूरी मौजूद है कि लोग ये कहते हैं कि रिजम की आयत कुरान में मौजूद नहीं है। इसमें कोई शक की बात नहीं कि रिजम की आयत कुरान में मौजूद नहीं है, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से अल्फाज आते हैं कि रिजम की आयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई और हमने सुनी, नाजिल हुई हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से सुनी। और कुछ मुफस्सरीन की रूह से मैंने ये देखा कि उन्होंने ये तज़किरा तक किया कि ये सूरह मायदा में नाजिल की गई और अल्फाज अश्शेखु व शैखतु कि अगर एक मर्द क्या करता है कि जब ये दोनों रिजम करें दोनों जिना करें तो क्या करो, फर्जुमूहा उन दोनों को रिजम कर दो। तो ये अल्फाज कुछ मुफस्सरीन की रूह से ये सूरह मायदा में नाजिल किए गए, लेकिन सूरह बकरा में जो हम वाज़ेह तौर पर अकीदा है नस पर आयात पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ने फरमाया कुछ आयात को तो कुरान में रहने देता है लेकिन डिलीट करके अगली आयतें आ जाती हैं और कुछ को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाफजे से मिटा दिया गया, यानी वो नाजिल हुई आपने सुनाई आपने पढ़ी तलावत की लेकिन फिर आपके हाफजे से महब कर दी गई और उनको मुसफे कुरान से फिर मिटा दिया गया। तो ये रिजम की आयत नाजिल हुई अच्छा तुम्हें रजी अल्लाह तआला की रवायत से रिजम की आयत नाजिल हुई और कुछ इसके अल्फाज भी बताते हुए नजर आते हैं लेकिन उसके बाद आपके हाफजे से मिटा दी गई, अब मुसफ़े कुरानी में मौजूद नहीं है, लेकिन इसके नजूल की वजह से हयात तैयबा में जितने मौकों के ऊपर शादीशुदा जोड़ों ने या शादीशुदा मर्द और औरत ने जिना का इर्तिकाब किया गवाही आई या उन्होंने इतराफ़ किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में हालांकि ये आयत कुरान में उनकी जिंदगी में मिटा दी गई थी महव कर दी गई थी उनके हाफजे में, लेकिन हयात तैयबा में जितने शादीशुदा जिना के इंसिडेंसेस आए सजा क्या दी गई थी, रिजम ही की सजा दी गई थी। हम सूरह नूर में वाज़ेह तौर पर पढ़ चुके हैं जानते हैं कि हजरत माज़ बिन मालिक जब उनसे जिना का मामला हुआ और उन्होंने आके इतराफ किया या वो गामदिया बनू गामदिया की जो खातून सिप्तिया गामदिया ने जब जिना का इर्तिकाब किया था वो बच्चे को लेकर आई थी और फिर रोटी का टुकड़ा तक लेके आई थी तो सजा जो है वो रिजम ही दी गई थी। तो दोनों को सिप्तिया खातून को भी और माज़ बिन मालिक को भी शादीशुदा जानियों को सजा हयात तैयबा में जो दी गई वो जिना ही की थी, वो रिजम ही की सजा थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस भी रिजम के हवाले से गवाही देती है क्योंकि बहुत से लोग कुरान में ना होने की वजह से इसको हद मानने से इनकार करते हैं। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफिक होने लायक हदीस के अल्फाज आपकी आंखों के सामने आपके हाथों में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादीशुदा जानी के लिए रिजम की सजा तजवीज की है। इसके अलावा हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मन कफर बिल रिजम फकद कफर बिल कुरआन कि जो रिजम का इनकार करता है वो गोया कुरान का इनकार करता है, जो रिजम की सजा का इनकार करता है वो गोया कुरान का इनकार करता है। और निसाई में भी आपकी हदीस है, आपने मुस्लिम और बुखारी की मैंने आपको हदीस सुनाई, निसाई में भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रजुलन जना कि जो मर्द शादीशुदा मर्द से ना करता है उसके लिए रिजम है और जो जान बूझ कर कत्ल करता है उसके लिए कत्ल है। तो रिजम के कुरान की हद होने में किसी किस्म का कोई शक और शुबा, मेरा ख्याल है आज हदीस आपने अपनी आंखों से पढ़ ली, अब किसी किस्म का कोई तरद्दुद नहीं और आपके पास जवाब और लॉजिक भी आ गई।
बहरहाल डिबेट आगे अगला टॉपिक डिस्कस करने से पहले मैं थोड़ी सी बात ये जरूर एक वजाहत करना चाहूंगी कि कुछ लोगों को ये बात समझ में नहीं आती है कि अरे ये सजा छोटी नहीं है, बहुत इंटेंस है, बहुत सीवियर। और मेरा ख्याल है, मेरा ख्याल क्या, मुझे यकीन है कि शरीयत की सबसे ज्यादा सख्त सजाओं में से, बहुत ज्यादा सख्त सजाओं में से बहुत इंटेंस, मतलब आप सोचे तो सही कि पत्थर मार मार के एक शख्स को कत्ल कर देना छोटी बात नहीं है, बहुत अजियतनाक मौत है। तो ये सजा इतनी सख्त और इतनी इंटेंस और सीवियर क्यों? असल बात है कि ये अमल बहुत कमी है, ये अमल बहुत कमी है। और अगर इस अमल के करने वालों को इतनी सख्त सजा ना दी गई और ये अमल माशरे में राइज हो गया और ये जिना माशरे में पनपने और बढ़ने लगा, तो वो माशरा फिर इंसानों का माशरा तो रहेगा ही नहीं ना। मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह बिल्कुल दुरुस्त फरमाते हैं, वो कहते हैं कि फिर ये माशरा हैवानों का माशरा बन जाए, इंसानों का माशरा नहीं है। और जिना तो वो अमल है कि जिसके असरात जो माशरे का घर है ना, जो बेसिक यूनिट है माशरे की, उसके ऊपर इसके असरात मुरतब होते हैं। आप देखें कि एक घर के अंदर एक मर्द जिना करता है, शौहर जिना करता है, या उसकी बीवी जिना की खुदा ना खास्ता अगर मुंतकिब होती है, तो वो बेसिक यूनिट जो है वो तो बिल्कुल मफलूज होकर धर्म भरम होकर रह जाता है। और जिस माशरे के अंदर घर मफलूज हो जाता है, वो माशरा जो है वो बिल्कुल कमजोर और मुस्तहकम नहीं रहता। तो अल्लाह सुबहाना ताला ने ये वो अमल जो घर के सिस्टम को, जो घर के सिस्टम को बर्बाद कर देता है, जो इंसानों को इंसानी हैवान बना देता है, इसके लिए इसकी सजा। और सिर्फ मैं आपको बताऊं कि जिना करने वाले के असरात, जिना के असरात सिर्फ एक नस्ल पर नहीं, नस्लों पर पड़ते हैं। माशरे के अंदर वो जो जिना की पैदावार बच्चे, और फिर उस जिना के घर के अपने अफराद के घर का माहौल और जो असरात मुरतब होते हैं, वो एक नस्ल नहीं, वो नस्लों तक उसके असरात चलते हैं। और माशरा जो है वो बदतरीन कभी अमल का आदि हो जाता है। इसलिए अल्लाह सुबहाना ताला ने इस अमल के दरवाजे बंद करने के लिए इतनी इंटेंस और पब्लिक प्रोसिक्यूशन की सजा दी है, ताकि लोग एक जानी शादी शुदा को रिजम होते हुए देखें तो माशरे में अफराद के घोंटे खड़े हो जाए इस अमल को करने से पहले। और आज अगर हम देखें तो हमारे माशरे में ये चीजें इसीलिए राइज है कि सजाएं मौजूद नहीं है। आज हमारे माशरे में शायद, मेरा ख्याल है, हमारे हर पांचवें छठे घर के अंदर ये जिना की रुदाद मौजूद है। कितना ज्यादा है ये सब कुछ हमारे माशरे के अंदर, कितने घर जल रहे हैं, कितनी खवातीन रो रही हैं, तड़प रही हैं, कितने बच्चे सिसक और बिलक रहे हैं, और कितने घरों के निजाम उधड़ के रह गए, और हमारा माशरा कितना मफलूज हो के रह गया इसकी वजह से। ये सिर्फ और सिर्फ इसीलिए कि हमारे माशरे के अंदर ये हद राइज नहीं। आपने ऐसे तो नहीं फरमाया था कि इंसाफ से जारी करदा हद जो है वो 40 दिन की मुसलसल बारिश से ज्यादा फैजियाब कमती अस्पस्ती को? अल्लाह हमें ये हदें समझने और इनको राइज करने की तौफीक। और ये हद राइज होती है उस शख्स पर जो जिना बिन रजा करता है। जिना बिन जबर करने वाले के ऊपर तो हद होगी, लेकिन जिसके ऊपर किया जाता है, सारे ऑटोमेटिकली हयात तैयबा का वाकया भी आता है कि एक मर्द ने एक खातून के साथ जिना बिन जबर का मामला किया, तो इस मर्द के ऊपर हद राइज की गई थी, लेकिन उस खातून को तो जाहिर है वो तो मजलूम और मजबूर थी। और हद जारी करने के लिए बाकायदा एक चार्टर है शरीयत में, कि हमें पता चलता है कि अगर 4 अकिल बालिग मुसलमान मर्द इस बात की गवाही दें कि उन्होंने उस वला जोड़े को एन जिस्मानी ताल्लुक की हालत में, सिर्फ एक दूसरे को छूते हुए या पास बैठे हुए या बोसो किनार करते हुए भी नहीं, एन जिस्मानी ताल्लुक के फेल की हालत में देखा है, मतलब वो इतने बेगया हो गए कि खुल्लम खुल्ला ही अमल कर रहे हैं, या जैसे आज ये वीडियो के क्लिप्स या ये सब कुछ है उसकी शक्ल में अगर ये मामला हो रहा है, तो फिर 4 अकिल बालिग मुसलमान मर्द अगर ये बात गवाही देते हैं, इसमें औरतों की गवाही मौजूद है, क्योंकि औरतों का फील ही नहीं है, औरतों का दायरा कार ही नहीं है, तो ये गवाही देते हैं तो फिर उस पर हद जारी होती है। और फिर सिर्फ ये नहीं कि गवाही देते हैं हयात तैयबा में, तो वो लोग तौबा के और जहन्नम से निजात के बहुत ही हरीस थे। हमें ये भी पता चलता है कि अगर कोई शख्स 4 दफा इतराफ कर लेता है, 4 दफा कन्फेस कर लेता है, कन्फेस और इतराफ करना भी 1 दफा नहीं है, क्योंकि गवाह 4 है तो कन्फेशंस भी 4 जरूरी। हजरत माज बिन मालिक का यही वाक्या था ना, कि हजरत माज बिन मालिक का वाक्या आता है कि उसे जब जिना का इत्तकाब हुआ तो उनके मालिक ने कहा कि जाओ जाके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इतराफ करो और उनसे कहो कि वो तुम्हारे लिए बख्शिश की दुआ करें। तो फिर हजरत माज बिन मालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए थे, हजरत अबू बकर
رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف فرماتے اور حضرت معاذ بن مالک نے اعتراف کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے زنا کا ارتکاب ہوا اور آپ نے اپنا چہرہ پھیر لیا وہ دوسری طرف آئے انہوں نے پھر اعتراف کیا آپ نے پھر اپنا چہرہ پھیرا اس نے تیسری دفعہ انہوں نے اعتراف کیا انہوں نے پھر چہرہ پھیرا آپ نے چوتھی دفعہ چہرہ پھیرا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اللہ کے بندے اگر اللہ نے تیرا پردہ ڈال دیا تو بھی اپنا پردہ ڈال لے کیونکہ اگر اب تو نے چوتھی دفعہ اعتراف کر لیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حد جاری کرنی واجب ہو جائے گی. بہرحال یہ لوگ چاہتے تھے کہ ہمیں دنیا کی سزا مل جائے اور ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے کیونکہ دنیا کی سزا آخرت کی سزا سے زیادہ ان کو اس حقیقت کا احساس تھا. انہوں نے چوتھی دفعہ اعتراف کیا اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ نے اسے پوچھا کہ کیا تو نے نشہ تو نہیں کیا ہے کہ مطلب نشے میں متوش اور اس طرح کی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہیں. پھر انہوں نے اعتراف کیا کہ میں نے نشہ نہیں کیا. آپ نے فرمایا لوگوں سے کہا کہ اٹھو تم اس کا منہ سونگ کے بتاؤ کہ ظاہر ہے جو نشے میں اس کو تو نہیں پتا کہ میں نے نشہ بھی کیا ہے کہ نہیں. لوگوں نے منہ سونگا اور بتایا کہ نشہ نہیں کیا. پھر آپ نے اس کے محلے کے لوگوں سے پوچھا کہ یہ شخص مجنو تو نہیں ہے کہ اس کی عقل اور ہوش. ساری تصدیق اور تحقیق کے بعد حد جاری کی گئی. اسی طرح وہ سبتیا غامدیا کی خاتون نے جب اعتراف کیا تھا ظاہر اس نے تو حمل کا بھی تذکرہ کر دیا تھا نا, تو آپ نے فرمایا تھا کہ جاؤ. اس نے کہا تھا کہ مجھ سے اعتراف مجھ سے ہو گیا ہے زنا کا معاملہ تو مجھ پر حد جاری کر کے مجھے گناہوں سے پاک کرے. فریم آف مائنڈ فرق تھا نا وہاں پہ. آج تو کوئی سوچ نہیں سکتا کہ کوئی اعتراف کر سکتا اتنی انٹینس سزا کے لیے. وہاں پہ نا جہنم کا خوف اصل میں ان کی خوف اور ان کے فکر آخرت کا سب سے بڑا پیمانہ تھا. ہو گیا بشی تقاضوں میں کمی ہوگی تو اعتراف کر کے دنیا کی سزا لینا چاہتے تھے تاکہ جہنم کی سزا سے بچ جائے. انہوں نے اعتراف کیا. آپ نے فرمایا جا ہم وضائے حمل تک انتظار کر. وضائے حمل کے بعد بچہ لے کے آئی. آپ نے فرمایا جا کے بچے کو دودھ پلا. دودھ پلانے کے بعد رضاعت سے فارغ ہونے کے بعد ہاتھ میں ٹکڑا لے کر روٹی کا بچے کے ساتھ آئی اور آپ نے فرمایا حد جاری کیجیے. ان دونوں پر حد جاری کی گئی اور آپ نے دونوں کی نماز جنازہ پڑھائی. آپ نے دونوں کی نماز جنازہ پڑھائی. عزت نفس اور ایک مسلمان کی ایک عزت کی آبرو کی حرمت. توبہ کر لیے معاملہ اس کا اور اللہ کے رب کا بندے کا ہے. اور پھر آپ نے فرمایا کہ حضرت معاذ بن مالک کے لیے تو آپ نے فرمایا کہ معاذ نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر میری امت کے پورے افراد پر تقسیم کر دی جائے تو اس کے لیے کافی ہے. اور یہ سبتیا خاتون کے لیے آپ نے فرمایا کہ اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر یہ مدینہ کی بستی میں تقسیم کر دی جائے تو ان کے لیے بھی کافی ہے. تو یہ حد ہے, یہ حد ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی یہی فرمایا اور قرآن نے بھی یہی فرمایا. دوسری چیز جو اللہ نے فرمایا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جان کے بدلے جان. یہ کیا ہے جناب, اس کون سی حد کہتے ہیں؟ اس کو قصاص کی حد کہا جاتا ہے. اور سورہ بقرہ میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثی بالانثی فمن عفی له من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف واداء الیہ باحسان ذلک تخفیف من ربکم فمن اعتدى. جو ان سے زیادتی کرے گا پھر وہ ظالم ہے. اللہ نے زیادتی. اور پھر اللہ نے فرما دیا ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب, تمہارے لیے نا اس قصاص میں زندگی ہے. اور یہ جو خون کے بدلے خون کہا گیا یہ کون سا قتل ہے جی؟ یہ قتل عمد ہے. جو دانستہ پلان کر کے نوئنگلی جو دانستہ قتل کیا جاتا ہے, پہلے پوائزن کیا جاتا ہے یا ریوالور لے کے کیا یا جو بھی معاملہ ہے وہ دانستہ کیے ہوئے قتل کے لیے خون کے بدلے خون ہے. اور جس نے قتل کیا اس ہی کو قتل کیا جاتا ہے. یہ جو کہا گیا نا آزاد کے بدلے آزاد اور غلام کے بدلے غلام, عربوں کے اندر آپ کو پتا ہے ہم سورہ بقرہ کی تفسیر میں پڑھ چکے ہیں کہ یہ ہوتا تھا کہ کوئی اگر سردار قتل کرتا تھا اور قاتل سردار ہوتا تھا تو اس کے بدلے میں وہ اپنا غلام دے دیتے تھے, اور اگر غلام قتل ہوتا تھا تو وہ کہتے تھے اس کے بدلے ہمارا غلام لے لو. تو اللہ نے فرمایا کہ نہیں, قاتل ہی کو قصاص کے بدلے خون کے بدلے خون لیا جائے گا. اور ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ویسے صرف ہماری شریعت کے لیے, پچھلی شریعتوں میں تو صرف خون کا بدلہ خون اور قصاصی کا حکم اور حد تھی, ہماری شریعت میں خون بہا کی اجازت قتل عمد کے لیے ایک لچک جو ہے وہ دے دی گئی, اور دیت کا تصور جو ہے وہ شریعت میں بہرحال موجود ہے. لیکن یہ بھی یاد رکھ لیجئے گا کہ قتل اسی شخص کو کیا جاتا ہے جو قاتل ہے, اور معاف کرنے کی بھی اجازت ہے اور خون بہا لینے کی بھی اجازت ہے. اور چوتھی بات ہے کہ قتل شریعت میں قاتل کو ویسے ہی کیا جاتا ہے جیسے اس نے قتل کیا تھا.
किसी ने चाकू मार के कत्ल किया तो उसको चाकू के साथ हलाक किया जाता है, जिसने जिस तरह हलाक किया। और यही इस शरीयत की सख्ती और तलखी है, कसास की हद की, के कातिल ने जैसे मर्डर किया उसको वैसे ही तरीके से कत्ल किया जाता है। और ये शरीयत की बहुत सख्त हद है, इसकी बहुत ज्यादा तंकीद भी की जाती है वेस्ट में। अब वो सारे इस्लाम के अहकामात की तंकीद करते हैं कि जी मुसलमानों की तो सजाएं बहुत सख्त हैं और ये तो अजियत दे के खुश होते हैं और ये जिस तरह तड़पा तड़पा के मारते हैं। असल में किसी एक माँ के बेटे को तड़पा के मारा तो उस माँ से पूछा ना कि ये सजा सख्त है या अजियतनाक है। तो अल्लाह ने जब कुरान में फरमा दिया वलकुम फिल किसासी हयातुन या उलिल अलबाब, कि तुम्हारे लिए इस किसास में जिंदगी है। जिस तरह कोई कत्ल करता है जब उसको वैसे ही पब्लिकली कत्ल किया जाएगा तो लोग कत्ल से भी बाहर कैफ कत्ल से लोग रुक जाएंगे। और ये इंसानी जान की कीमत है, इंसान का खून जो है वो इतना अर्जा और इतना सस्ता ना हो जाए, इसलिए ये किसास की हद है। और ये भी क्या है, ये कुरान में भी है और वही हद जो है इसका यहां भी तस्करा किया जा रहा है। अपने दीन को छोड़ के जाने वाला वह तारिकुली दीन ही, यहां पे मुर्तद के अल्फाज नहीं आ रहे। बहुत से लोग कहते हैं कि मुर्तद का मतलब होता है फिर जाने वाला, फिर जाने वाला। और कुछ उलमा ने मुर्तद की सजा वाजिबुल कत्ल होने के हवाले से, आप शायद सोशल मीडिया पे आज ही आप लोग कह रहे थे कि सोशल मीडिया तो आज एक अजाब है और इसमें बहुत सी चीजें हैं और हमें कई दफा डिसाइफर करना भी मुश्किल हो रहा होता है कि क्या चीज शरीयत में दुरुस्त है कि नहीं। कुछ उलमा आज सोशल मीडिया पर बयान देते हुए नजर आते हैं कि मुर्तद वो शख्स होता है जो कन्वर्ट करके रिवर्ट करता है। अब ये कहते हैं कि इर्तदाद का मतलब होता है फिर जाना, तो वो कहते हैं कि जी फिर जाना तो ये तो है ही नहीं कि अगर दीन में पैदा हुए हैं और फिर दीन से पलटते हैं तो वो मुर्तद नहीं होता। मुर्तद उनकी नजर में वही होता है जो पहले ईसाई था या पहले किसी और दीन में था, दायरा इस्लाम में दाखिल हुआ और फिर गया। अब वो तो मुर्तद का मतलब ये होता ही नहीं, फिरना का मतलब दीन से फिर जाना, इस्लाम से फिर जाना, इस्लाम से मुड़ जाना। वो कॉन्सेप्ट जो बताया जा रहा है वो गलत है। हरगिज मुर्तद वो शख्स नहीं है जो कन्वर्ट करने के बाद रिवर्ट करता है। एनीबडी जो इस्लाम से फिर जाता है, हट जाता है, मुड़ जाता है, वो सब मुर्तद और इर्तदाद की सजा पाने वाले हैं। और यहां पर तो अल्फाज मुर्तद के भी नहीं है, यहां पर अल्फाज क्या है, अत्तारिकुली दीनी, दीन को तर्क करने वाला। तो डजंट नेसेसरली नीड टू बी अ कन्वर्ट, इट इज जस्ट अ पर्सन हु लीव्स इस्लाम, जो रिवर्ट कर जाता है, जो छोड़ देता है इस्लाम को, ये वो शख्स है। तो ये मुर्तद कोई मुसलमान भी हो सकता है या कोई गैर मुसलमान जो दायरा इस्लाम में दाखिल होके फिरा, ये वो भी हो सकता है। मुर्तद भी वाजिबुल कत्ल है, मुर्तद भी वाजिबुल कत्ल है। कुरान में इसका तसव्वुर क्या है, कुरान में अल्लाह सुभाना ताला ने चार सजाओं के लिए, चार गुनाहों के लिए चार सजाएं तजवीज की है। चार गुनाह कौन से, वो शख्स जो कत्ल करता है, वो शख्स जो राहजनी करता है, राहजनी डकैती लूट मार करता है, वो शख्स जो फितना फसाद करता है, या वो शख्स जो दीन से फिर जाता है। चार अमल फिर दोहरा रही हूं, जो शख्स कत्ल करता है, राहजनी डकैती लूट मार करता है, वो शख्स जो दीन से फिर के मुर्तद हो जाता है, या जो इस्लामी रियासत में फितना करता है, वल फितना तो अशद्द मिनल कत्ल, हाँ, जो ये चार काम करता है उनकी अल्लाह सुभाना ताला ने कुरान में चार सजाएं बताई है, चार ऑप्शन बताई है। मुर्तद के लिए सजा हद नहीं है, मैंने भी आपको बताया हदूद क्या है। मुर्तद के वाजिबुल कत्ल होने के लिए सजा हद की शक्ल में मौजूद नहीं है, लेकिन हदीस के हवाले से साबित है। अल्लाह ने चार ऑप्शंस दिए हैं चार कामों के लिए, और ये चार ऑप्शंस जो है वक्त के काजी या कोर्ट ऑफ द टाइम के पास इख्तियार है कि इन चारों में से अकॉर्डिंग टू द इंटेंसिटी, अकॉर्डिंग टू द सेवेरिटी, अकॉर्डिंग टू द जुल्म की कैफियत, या अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट्स या असरात जो मुरतब हुए हैं उसके हिसाब से इन चारों में से किसी एक को एक सजा दी जाएगी। चार सजाएं क्या है, या तो उनको मुल्क से निकाल दिया जाएगा, या उनके हाथ पांव उल्टी सिमतों से काट दिए जाएंगे, या उनको सूली चढ़ा दिया जाएगा, और या फिर उनको कत्ल कर दिया जाएगा। तो इन चार गुनाहों के लिए इन चारों में से जो वक्त का काजी है वो कोई एक सजा कुरान की रूह से पिक कर सकता है। मुर्तद,
हदीस की इस अल्फाज के हवाले से वाजिबुल कत्ल है और कुरान के हवाले से चारों में से कोई एक काम मुर्तद के लिए किया जा सकता है। असल में मुर्तद के लिए जो कुरान ने डिफरेंट ऑप्शंस दी वो उसके इर्तदाद की कैफियत के हवाले से। आप देखें कि बहुत दफा लोग मुसलमान होते हैं, मुसलमान घराने में पैदा होते हैं, बाय बर्थ उनको कलमा भी पढ़ा दिया जाता है, कुरान भी पढ़ा दिया जाता है, लेकिन जब बालिग जवान होते हैं तो फिर अपने महफिल सोबत की वजह से क्या होते हैं, लादील हो जाते हैं। आप बहुत से शायद ऐसे लोगों को जानते होंगे जो एक मुसलमान घराने में पैदा होने के बाद तहरिया हो गए या दीन से फिर गए या कुछ भी दीन नहीं रहा, लेकिन दे आर जस्ट कीपिंग इट टू देमसेल्व्स, इट इज बिटवीन देमसेल्व्स एंड देयर अल्लाह, ना उसका कोई असर, ना उसका कोई नुकसान, ना कोई फितना क्रिएट करने की कोशिश करते, बस उनका दिल टूट जाते और ईमान नहीं लाते। ये उम्मत को वो नुकसान नहीं देता, इनका इर्तदाद और इनका मुर्तद होना शरीयत को या दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डीफेम करने का जरिया नहीं बनता। वो खामोश अपनी जात तक अपनी उस चीज को महदूद रखते हैं, लेकिन उसकी वजह से इस्लाम को नाउज़ुबिल्लाह डीफेम या बदनाम करने का वजह नहीं बनते। आपको पता है ना कुरान में आता है कि वो उनका बाकायदा मदीना के अंदर यहूद का एक चार्टर होता था, अपने यहूदियों को कहते थे कि ईमान लाओ और कुछ दिनों के बाद वापस फिर जाओ। वाई सो दैट पीपल विल थिंक ये पीपल ऑफ द बुक अगर रिवर्ट किए हैं तो उन्होंने इस्लाम में कुछ गड़बड़ देखी है, कुछ कमी देखी है, तो इसलिए ये वापस हो गए। तो वो टैक्टिक्स जो होती थी वो इस्लाम को डिफेम और बदनाम करने के लिए होती थी। लेकिन ये एक इंडिविजुअल है, उसका इतदाज उसकी जात तक है, तो ये शायद वाजिबुल कत्ल नहीं होगा। इसलिए अकॉर्डिंग टू द इफेक्ट्स किसी का इर्तदाद जो जो असरात मुरतब कर रहे हैं उसके फितने के हवाले से कुरान ने उसके लिए वाजिबुल कत्ल होने का मामला बता दिया। लेकिन इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्तद को वाजिबुल कत्ल करार दिया और उसके लिए वही मामला है जो मैं आपको कुरान के हवाले से बता रही हूँ कि उसके लिए वाजिबुल कत्ल होने का मामला वाज़े तौर पर आ गया हदीस के हवाले से। और मुर्तद और एक और हुक्म जिसे हम शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्ताख, ये अपोस्टेसी है, वो ब्लास्फेमी है। शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अहदीसे मुबारका के हवाले से आइमा इकराम की रूह के नजरिए के हवाले से वाजिबुल कत्ल है। शातमा का मतलब होता है गुस्ताखी करना, गाली देना, शातमा सबबा गाली देना, बकवास करना, बदजबानी करना, बदअखलाकी करना, बदसलूकी करना। तो शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी ब्लास्फेमी के मुर्तकिब के लिए भी इसी हवाले से वाजिबुल कत्ल होने का तस्करा हदीस के हवाले से मौजूद है। इस पर मैं मुख्तसरन बात जरूरी करूंगी, मुझे मालूम है कि जहन बहुत मुंतशर है। इसमें सबसे पहला इतराज जो मेरे पास सवाल की शक्ल में आया और आपके जहनों में भी जरूरी होगा कि वो यहूदी वो ईसाई जो ईमान नहीं लाते, जो इस्लाम नहीं लाते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान का अल्लाह का इंकार करते हैं, कुफर करते हैं, वो तो वैसे ही दुश्मन है, उनके अंदर तो वैसे ही बुग़्ज़ और कीना है। अगर वो अपनी दुश्मनी अदावत और बुग़्ज़ और कीने में गुस्ताखी करते हैं, उनसे तो एक्सपेक्टेड है कि वो गुस्ताखी करेंगे, तो फिर वो वाजिबुल कत्ल क्यों? देखिए, एक इस्लामी रियासत में रहकर शरीयत ला इकराहा बिदीन जबर नहीं है, रिलीजियस टॉलरेंस भी दीन सिखाता है। एक इस्लामी रियासत में जिमियों को टोटल लिबर्टी ऑफ एक्शन, टोटल रिलीजियस आजादी देकर टोटल लिबर्टी दी जाती है, अपने अपने त्यौहार करें, अपनी इबादतें करें, उनके रिलीजियस सेंटर्स को सिक्योरिटी दी जाती है, उनके लॉज के मुताबिक उनके फैसले किए जाते हैं, उनको जबरन इस्लाम की तरफ नहीं लाया जाता, उनको जिमियों के तरीके से अपनी स्टेट में रखा जाता है और उनको मजबूरन इस्लाम की तरफ माइल भी नहीं किया जाता, क्योंकि इस्लाम बज़ोरे शमशीर नहीं फैला था और ना फैल रहा है और ना फैलेगा। लेकिन इस्लामी रियासत में रहते हुए उनके दिलों में जितना मर्जी कीना बुग़्ज़ नफरत अदावत हो वो रख सकते हैं, लेकिन जबान पर लाने की इजाजत नहीं है। दे आर नॉट गोइंग टू वॉइस इट आउट, स्पीक आउट करने और जबान के साथ बोलना, मुसलमानों की नाक के नीचे बैठकर इस्लामी रियासत में बैठकर मुसलमानों के सामने, देखिए बुग़्ज़ और अदावत है, कुफर है, इनकार है, लेकिन वो उनके दिल की हालत है और उनका अमल अपनी इबादत तक है, लेकिन उनके पास ये इस्तेहकाक और इख्तियार नहीं कि मुसलमानों के सामने वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिनका ईमान की हालत ये है कि तुम्हारा ईमान उस वक्त तक पूरा नहीं होता जब तक तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा मोहब्बत ना करो, तो वो जात और वो हस्ती जो मुसलमानों को सबसे ज्यादा महबूब है, जिसके बगैर उनका ईमान मुकम्मल नहीं होता, उनकी गुस्ताखी बज़बान करना मुसलमानों के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है।
इसलिए इसकी सजा रखी गई। बहुत से लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि जो पहले ही दिल में कुफर रखता है उससे तो एक्सपेक्टेड ही, वो तो उसको सजा क्यों दे। ठीक है, उससे एक्सपेक्टेड है, वो रखे अपना बोझ अपने हद तक, उसको जबर से इस्लाम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अतात पर नहीं मायल कर रहे, उसको दिल नहीं मानता ना माने, लेकिन जबान से बाहर हाथ। हम कुरान हमें क्या कहता है, तुम उनके खुदाओं को बुरा ना कहो, कहीं वो तुम्हारे खुदा को नाउज़ुबिल्लाह बुरा ना कहें। तो ये रिलीजियस टॉलरेंस है, ये टॉलरेंस की हद से बढ़कर है। फिर उसके बाद बहुत दफा आपने भी इस डिबेट में यही सुना होगा कि लोग कोट करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी हयात तैयबा में माफ करने वाले थे, दरगुजर करने वाले थे, उफ दरगुजर के वाकयात का एक अंबार लगा दिया जाता है कि वो जो कूड़ा फेंकने वाली थी आप हयात करते, आपने खिदमत की और सब कुछ किया, वो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिसने मुंह दर मुंह जादूगर कहने का तरीका अख्तियार किया, आपने सामान टिकाने तक पहुंचाया, वो ताइफ वालों ने पत्थर बरसाए तो आपने फरमाया पहाड़ ना फेंको इनको छोड़ दो, वो जिन्होंने इतना हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला के इंडायरेक्टली जो कातिल बने थे कि हिजरत पे गिरा दिया आपने, बताए मक्का के मौके पर उनको माफ कर दिया, आपने हिंद को माफ कर दिया, आपने इकरमा को माफ कर दिया, इकरमा बिन अबू जहल की बीवी को माफ कर दिया, आपने उस्मान बिन तलहा कलीद बरदार मक्का का आपने उसको माफ कर दिया, ला तस्रीम अलैकुम अल्यौम फरमा दिया बताए मक्का के दिन, इतनी माफी और इतना दरगुजर, तो ये कैसे हो सकता है। और फिर कोट की जाती है ज़ताइशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस के अल्फाज भी कि कौल के अल्फाज के ज़ताइशा ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाती मामलात और ज़ियादती में कभी इंतकाम नहीं लिया। ये बात तो हमें सब याद रह जाते हैं, ये वाक्यात तो हमें याद रह जाते हैं, लेकिन शायद हमारे इल्म में ये नहीं होता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कुछ गुस्ताखों को कत्ल की सजा भी दी गई, गुस्ताखों को गुस्ताखी की सजा दी गई। मसलन अगर आप देखें कि फतह बदर, गज़वाए बदर में जब मुसलमानों को इतनी जबरदस्त फतह और कामयाबी हुई कि हम देखते हैं कि 70 कैदी मुसलमानों के हाथों में आए, उन 70 कैदियों में से जस्ट 2 वर पुट टू शॉट, सिर्फ 2 की गर्दनें काटी गई थी, उनमें से एक नजर बिन हारिस, वो जो लाहवल हदीस सूरा लुकमान वाला, हाँ तो लाहवल हदीस खरीदता था और मौसीकी और नाच गाना प्रमोट करता था ताकि लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उधर दारे अरकम में जाने से रुक जाएं और गैर अहम चीजों की तरफ माइल हो जाएं। नसर बिन हारिस को कत्ल किया गया था और दूसरा उकबा बिन अबी मोईद, ये उकबा बिन अबी मोईद वही था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम के सहन में नमाज पढ़ रहे थे, आप सजदे की हालत में थे और कुरैश मक्का के सरदार बैठे हुए थे और इस बदबख्त को शरारत सूझी थी और इसने कहा था कि फलां जगह पर एक ऊंटनी जो है वो ज़िबा की गई है। कुछ रवायात में आता है कि ऊंट की ओज या आंटे और कुछ में आता है कि उसकी गलासत और गंदगी से भरी हुई जो बच्चेदानी है वो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुष्ट पर रख दी थी। ये बुखारी की हदीस है। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के हवाले से जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को पता चला था तो वो दौड़ती हुई आई थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताबु सलात और तहारा के हवाले से यह हदीस कोट की गई है। तो बहरहाल ये बुखारी की हदीस है। उकबा बिन अबी मोईद को कत्ल किया गया था, उकबा बिन अबी मोईद को कत्ल किया गया था और बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफिकुनल हदीस, अल्फाज फर्क है लेकिन बुखारी में भी मौजूद है और मुस्लिम में भी मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कौन है जो काब बिन अशरफ को कत्ल करे। यदि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्ताद भी था, शातिब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी था, आपने इसके कत्ल का खुद हुक्म दिया था और ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की रवायत। यही हदीस जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सवाल किया और आपने हुक्म दिया कि तुम में से कौन है जो काब बिन अशरफ को कत्ल करे, बुखारी और मुस्लिम की सही हदीस के हवाले से ही इसी को जवाज बना के चारों आइमा इकराम की ये राय है, चारों आइमा इकराम की ये राय है कि शातिम रसूल वाजिबुल कत्ल है। सिर्फ एक की राय में इमाम अबू हनीफा की राय में सिर्फ इतना फर्क है कि इमाम और वो तो मुर्तद के हवाले से भी मामला ऐसा ही है, सबके नजदीक एक मुर्तद और एक उस्ताख की सजा एक ही है। चारों आइमा कौन है, आइमा अरबा, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम शाफई, आइमा अरबा की नजर में इस हदीस को जवाज बना के सबकी बाई कंसेंसस ऑफ ओपिनियन राय यह है कि एक मुर्तद की और एक गुस्ताख की सजा एक ही है। इमाम अबू हनीफा की राय सिर्फ ये है जिसमें हल्का सा फर्क है कि अगर शातिमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौबा कर ले या इनकार कर दे, तौबा कर ले या इनकार कर दे तो फिर वो वाजिबुल कत्ल नहीं है, फिर
उसकी सजा तासीर है जो काजी के फैसले के मुताबिक होगी, लेकिन बाकी तीनों आइमाए किराम की राय हतमी है कि जो गुस्ताख है वो मुर्तद की तरह वाजिबुल कत्ल है, और गुस्ताख में और मुर्तद में कोई फर्क सजा में मौजूद नहीं है, इसमें किसी किस्म का शक। और आइमा की राय आप देखें कि वजू के मामले में भी इख्तियार, आप देखेंगे रफा यदैन के मामले में भी इख्तलाफ, हाथ ऊपर नीचे बांधने में आयमा के मामले में इख्तलाफ, लेकिन यहां पे आयमा की राय में कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं। तो इसलिए इस सजा के मामले में कि एक ब्लास्फेमी की सजा वाजिबुल कत्ल है या नहीं है, सही अहदीस भी मौजूद है, ये हदीस आपके सामने भी मौजूद है और आयमा की राय भी मौजूद है। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर तीन को वाजिबुल कत्ल करार दिया, और चौथी जो मैं आपको बता रही थी एक और चीज जो हदीस में है कि मैदान जंग में लड़ने वाले काफिर, मुसलमान मैदान जंग में अगर किसी काफिरों के साथ उनका आमना सामना है और काफिरों के साथ मुठभेड़ है, तो वो काफिर जो जंग का आगाज करते हैं या फितने का इंतकाब करते हैं, अल्लाह सुब्हान तआला ने कुरान में सूरह बकरा में फरमाया, तो काफिर उनको उनके साथ लड़ाई करो उसको जाकर, और अल्लाह कुरान में फरमाया वक्त रुकुम हाइस हो सके जहां तुम्हें मैदान जंग में बेटों को पकड़ो उनको कत्ल करो, क्योंकि उन्हें लेकिन ये बात याद रखिएगा कि मैदान जंग में कत्ल का हुक्म सिर्फ दुश्मनों को है, एक्चुअल स्टेट ऑफ वॉर जब वही लोग अमन में आ जाएं, या दूसरे उसी कौम के या उसी शहर के या उसी बस्ती या कबीले के दूसरे पुर अमन निहत्ते शहरियों के साथ कत्ल या जंग का तस्वुर इस्लाम का तस्वुर नहीं है। और यहाँ पे जहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह बकरा में मैदान जंग में तुम्हें दुश्मन जहाँ मिलते हैं वहाँ का हुक्म दिया, वहाँ पे अल्लाह ने एक और हुक्म दिया कि मैदान जंग में किताल के वक्त क्या करना, जहाँ में भी ज्यादती ना करना, अल्लाह कल का सबक अगर कुछ दोहरा लीजिए, ये बात है हमने कल के अपने सेशन में अय्याम ए हदीस में भी मैदान में से दुश्मन को जंग करने की इजाजत की कत्ल करने की तो इजाजत है, उसमें भी ज्यादती जुर्म को पसंद नहीं किया गया, लेकिन अपने दुश्मनों काफिरों को भी या वही काफिर आउट ऑफ मैटी रमी तक बात की और फिर कुर्बानी के हवाले से हमने बात का शुरू किया। कल हमने कुर्बानी के हवाले से देखा अगर ये सारे का सारा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि उन्होंने हज के इरान का इरादा किया था, तो आप अपने कुर्बानी साथ लेके गए और चूंकि आपने कुर्बानी साथ दी और आपने हज का तो सुना नहीं कर सके और आपने हज के इरान किया, और हमें ये पता चलता है कि जो है खिलाफत के तौर पर था, और जानवरों कुर्बानी के जानवर जो साथ आपके जबान गले में पटे हुए पटे जो आयशा रजी अल्लाह तआला ने अपने हाथ से बटे थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से कुर्बानी के गले में भी डाले और ऊन के कलादे जो है मार करना तैयार किए गए की चीजों को, तो आज कुर्बानी जो आजमीन हज के लिए जो कुर्बानी है उसके हवाले से अब मजीद कुछ अहकाम देख लीजिए। इंशाल्लाह हम किताब हज की तकमील के बाद हम बाकी जो कुर्बानी जुहा की है उसके हवाले से बात इंशाल्लाह मैं अगले हफ्ते जरूर ही करूंगी, ताकि इस हवाले से पहले हमें कुर्बानी के सारे मसाइल का फहम हो जाए। लेकिन ये हाजियों के लिए या हुज्जाज इहराम के लिए कुर्बानी जो है वो हुक्म खुदाबंदी और परिजाती है। अल्लाह सुब्हान तआला ने सूरह बकरा में वाज़ह तौर पर लिखा है फमन तमत्ता बिल उम्रता इलल हज फमस्तैसर मिनल हदी वमन लम यजिद फसियामु सलासत अय्याम फिल हज वस्सबअ इज़ा रजातुम تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام। अल्लाह ने फरमाया कि जो हज का उम्रे तक हज और उम्रे का जो फायदा उठाए उसके लिए कुर्बानी है, और जो कुर्बानी नहीं पाता फिर उसको तीन रोजे अयाम हज में और सात रोजे अयाम हज के बाद देने का हुक्म है, और ये उन लोगों के लिए जिनके अहलो अयाल और घर वाले मक्का में नहीं रहते। तो सूरह बकरा की इस आयत के हवाले से कुर्बानी किन के लिए फर्ज है? हज तमत्तो करने वालों के लिए और हज किरान करने वालों की।
फमन तमत्ता बिल उम्रा ता इलल हज, यानी उम्रा और हज जो दोनों करते हैं, चाहे वो तमत्तो है चाहे वो किरान है। और हज किरान के हवाले